न्यू वीडियो। आज हम लोग खेलने जा रहे हैं फ्लैक्स सिटी गेम। सो इस गेम का नाम ही है फ्लैक्स सिटी। तो फिर हम लोग चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं बहुत पहले से ही गेम खेल रहा हूँ, तो फिर इसको देखते हैं कैसा होता है। और आप बताइए कि आप बताइए भीगा कि मैं इसमें बहुत सारे क्राइम होते हैं, इसमें माइक भी होते हैं बात करने वाले, लेकिन इसका एक चीज़ मुझे नहीं ठीक लगता है। इसमें बस एक चीज़ की कमी है, इसका MB 600। और अगर आपको मेरे साथ प्ले करना है, जैसे कि आपको मन करे मेरे साथ प्ले करने का, तो वहाँ पे आपको मतलब कि यहाँ पे दिख रहा होगा एक पैसा वाला, है ना। और डायमंड के बगल में देखिए देवांश 444364। तो यही आईडी आप सर्च करिएगा, ठीक है। अब आपको बताता हूँ मैं कहाँ सर्च करना है। यहाँ पे फ्रेंड्स लिखा होगा, नीचे दिख रहा है ना, शॉप इन्वेंट्री टास्क, उसके बीच में फ्रेंड, उसको क्लिक करेंगे आप, ठीक। और सर्च पे जाएंगे और यहाँ पे एक टाइप लिखा होगा, इसको दबाएंगे। फिर आपको जैसी भी आईडी सर्च करनी होगी वो आप सर्च कर लीजिएगा। हम लोग चलिए अब ज़्यादा बातें नहीं करते, हम लोग गेम स्टार्ट करते, ठीक है। तो फिर चलिए यहाँ पे हम लोग ओपन वर्ल्ड चालू करते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट बताइएगा कि मैं आगे क्या मुझे करना चाहिए।
Tá sem graça, agora todo mundo tem, né, meu? सब कर देंगे, कुछ नहीं पता। गाइस सॉरी, थोड़ा ऐड आ गया है, इसको स्किप कर लेना। सो गाइस